پروګرام د سټریټ فارورډ او زم حارث علي خان او ماسره زما مرګره اعجاز علي هم نن ناشته خیبر پختونخوا خلکو لپاره ډرون حمله یو داسې ده چې بالکل عام فهم یو ټکی جوړ شوی ده څنګه چې موږ روزانه خبر کې بلا شي داسې ټکی چې روزانه استعمالو ډرون یو داسې لفظ دی چې بالکل که سحر وختي نو پته لګي چې ډرون حمله شوی ده غرمې وختي نو پته لګي چې ډرون حمله شوی ده ماخام یا ماسخوتن وختي نو پته لګي چې ډرون حمله شوی ده کله به د دې ډرون حملو نه خلاصي وو دا خو چاته هم نشته پته دا هیڅ حکم نشي ویلې دا ڈرون حملے سنگ کی گئی دا ولی کی گئی تدے بانے نن پورا چا خبر نے دکھی نن او پروگرام کے ما او اعجاز چکم زما مرگرے رے مونگا کینا سی دو مونگا دا سو چکو چی نن پدے بانے خبرو کچھ دا ڈرون حملے کی گئی سنگا دے دے پارا مونگا نن یو ٹیکنیکل سڑے یو دیر پوہان چی دے پاکستان ایر فورس نا ایر کموڈور رینک نا ریٹائر مونگ سرے ناستے 1965 وار کے ستارے جورت ماشاءاللہ سرے گٹلے دے 1971 وار کے ہم حصہ گشتی دا اینا پس کتاب ہم ولی کو لوکم کے چے پورا تفصیل سر دا پاکستان او دا امریکی تعلقات چے کم دی اگے باندے ہم تفصیلی جائزہ یا غشتلی دا فلائٹ آف دی فالکن کتاب نم نے اردو کی ورژن نا غلے دا شاہین کی پرواز مونگ سر ناس سے ایر کمڈو ریٹائر سجاد حیدر صاحب اسلام علیکم سجاد صاحب وعلیکم السلام سجاد صاحب جس طرح میں نے شروع میں بتایا ہے کہ خیبر پختونخوا ہمارے لوگوں کے لیے پچھلے کوئی 2004 میں سب سے پہلا ڈرون حملہ ہوا تھا ساؤتھ وزیرستان میں تب سے لے کے آج تک ہمارے لیے ڈرون ایک عام روزمرہ کی زندگی کا ایک لفظ بن گیا سب سے پہلے تو یہ بتائیں آپ پاکستان ایئر فورس ایک فائٹر پائلٹ ریٹائر ہوئے ہیں مینڈ ایئر کرافٹ ہوتے تھے پائلٹ اڑاتے تھے جہاز اب یہ ٹیکنالوجی کیا وجہ ہوئی کیا ایسی ٹیکنالوجی کی بنیاد رکھی گئی کہ یہ بغیر پائلٹ کے ایئر کرافٹ بنانے شروع ہو گئے ان کو استعمال کرنے اس کی سب سے پہلے بنیادی وجہ بتائیں پھر آگے چلتے ہیں اس پہ بات ٹیکنیکل ایشوز پہ بات کرتے ہیں جواب پختو کے غوری کا سر اردو میں جواب I will try my best. As you know, that I've been away from aviation for more than 30 years. Just my general information. تو میں آپ کو کچھ اس کے متعلق بتانا چاہوں گا یہ جو ڈرون ہے یہ کوئی معمہ نہیں ہے اس کو معمہ جو ہے وہ بنایا گیا ہے وہ عوام کو غفلت میں رکھنے کے لیے اور یہ کام ہے آپ کی جو مشہور انفارمیشن منسٹری ہے اور ان کے کرتا دھرتا ہوتے ہیں فوزیہ وہاب ہوتی ہے کبھی عاشق وان ہے کبھی کوئی ہے فرت اللہ بابر ہیں تو یہ جو خبریں دیتے ہیں ان میں سچائی کا مادہ بالکل نہیں ہے وہ تو ہماری گورنمنٹ کی ایک قسم کا کردار ہے بات یہ ہے کہ ڈرون جو ہے ٹیکنالوجی اس لیے ڈیولپ کی سب سے پہلے روس نے ڈیولپ کی تھی اور جب امریکنز نے دیکھا کہ اس کا یہ کتنے فائدے ہیں اس کے تو پھر امریکہ نے ظاہر ہے کہ اس کو بہت ڈیولپ کیا اور تیزی سے ڈیولپ کیا اور وہ دنیا میں سب سے آگے نکل گیا اور یہ بھی ایک آپ کے ویورز کو جاننے میں انٹرسٹ ہوگا ان کو کہ یہ ٹیکنالوجی جو ہے یہ صرف امریکہ کے پاس ہے یہ نہ انگلستان کے پاس نہ فرانس نہ جرمنی نہ سوویت نہ رشیا اور کسی کے پاس نہیں ہے اس لیے یہ جو اس قسم کی باتیں جو آپ کے جو پرائم منسٹر یا آپ کے پریزیڈنٹ کہتے ہیں کہ جی ہمیں ٹیکنالوجی مل جائے گی ہم بات کر رہے ہیں یہ سراسر غلط ہے باقی ممالک سرویلنس کے لیے ڈرون استعمال کرتے ہیں کیا آپ یہ فرق بتا رہے ہیں کہ سرویلنس والے ہیں اور فائرنگ کیپیبلٹی صرف امریکہ کے پاس دیکھیں وہ نہیں ہر ایک کے پاس کیپیبلٹی ایک ایکسٹینٹ تک ہر ایک کے پاس ہے پاکستان ایئر فورس نے بھی پاکستان فضائیہ جو ہے انہوں نے بھی بڑی محنت سے بہت مدت سے اس کو کوشش کرتے رہے ہیں انہوں نے بھی عقاب کے نام سے عقاب ہے مخبر ہے اور ابابیل اس قسم کی چیزیں بنائی ہیں لیکن یہ جو ڈرون ٹیکنالوجی جو کہ اس وقت ہمارے یہ فاٹا میں استعمال کی جا رہی ہے یہ بہت ایڈوانسڈ ہے یہ اتنی ایڈوانسڈ ہے کہ آپ کو اس کا خیال بھی نہیں ہو سکتا اس کو بنانے کے لیے اس ٹیکنالوجی کو کے اندر انویسٹمنٹ کرنے کے لیے امریکہ نے بہت زیادہ ریسورسز دی ہیں وہ اس لیے کہ سب سے پہلے جو پائلٹ جہاز جو کہ پائلٹ کے ساتھ ہوتا ہے اس کی لمیٹیشنز ہوتی ہیں ان لمیٹیشنز میں سب سے بڑی جو ہوتی ہے وہ ٹائم فیکٹر ہے کہ ایک فائٹر جہاز جو ہے آج کل کا بھی ہو جس میں بہت کافی انڈیورنس ہو دیر تک اڑتا رہے تو وہ 5 گھنٹے 6 گھنٹے تک اڑ سکتا ہے لیکن جو کہ ایک لڑاکا جہاز ہے جس نے کہ اٹیک کرنا ہے
जिसमें एक पायलट है या ज़्यादा से ज़्यादा दो हों कईयों में, जो कि इसमें एक वेपन्स कंट्रोलर होता है, तो फिर भी जो है उसकी इंड्योरेंस जो है 5 घंटे के बाद इंसान जो है उसका जिस्म जो है वो थक जाता है, इट कैन नॉट। ड्रोन जो है ये अब 24 घंटे से भी ज़्यादा हवा में रखें तो उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सबसे पहले तो ये बात है। दूसरा ये है कि जहाज़ जो है उसको रेडार पिकअप कर लेता है। ड्रोन जो है इसकी जो टेक्नोलॉजी है उसकी सरफेस की, जो उसके जो जहाज जो बनाया जाता है उसका जो मादा है उसको रेडार उठा नहीं सकता, वो सिर्फ आवाज़ से पकड़ा जाता है। और जो 20-30-35 हज़ार पे या 10 हज़ार पे उड़ रहा हो, उस आवाज़ को पकड़ना उसके लिए भी आपके पास कोई बड़ी ज़बरदस्त टेक्नोलॉजी होनी चाहिए। हालांकि पाकिस्तान फ़ज़ाइया ने पिछले जब ये टेंशन बढ़ी थी 2002 में, तो हिंदुस्तान का एक ड्रोन गिराया था F-16 ने, लेकिन वो ड्रोन भी बड़ा रूडामेंट्री ड्रोन था। ये ड्रोन जो है इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स, एवियोनिक्स और कैमरास और जो है हेड्स अप डिस्प्लेज, वेपन्स वगैरह जो हैं वो इतने एडवांस्ड हैं, और जो उस वेपन कैरिंग कैपेसिटी है उसकी वो काफ़ी ज़्यादा है। ठीक है, चलिए, आपने ये तो सजाद साहब बड़ी तफसील से क्लियर किया कि ड्रोन की ज़रूरत क्या पड़ी। अब नेचुरली जब पायलट नहीं होगा तो, और जो इसके कंट्रोल रूम होते हैं पीछे से कंट्रोल होते हैं, जिस तरह हम रिमोट कंट्रोल का जहाज़ उड़ा रहे होते हैं इस तरह बिल्कुल उड़ाया जाता है, ग्राउंड लेवल पे इंटेलिजेंस का होना कितना ज़रूरी है? और अगर इंटेलिजेंस है तो इसका मतलब है फिर अमेरिकन की प्रेजेंस भी होगी इन एरियाज़ में, फाटा के एरियाज़ में, तो फिर इस पे ज़रा सी तफसील से बताइए कि इंटेलिजेंस का कितना अहम रोल है एक ड्रोन के हमले को कामयाब बनाने के लिए। देखिए जी, ड्रोन की जो इंटेलिजेंस आती है, पहले तो ये देखिए कि कौन कौन से एलिमेंट्स आते हैं इसमें। इसमें सैटेलाइट से उसको इन्फॉर्मेशन आती है, ये तो सेंट्रल कंट्रोल जो कि फ्लोरिडा में है, वहाँ पे कोई जवान लड़का आपकी उम्र का या लड़की बैठी हो और वो एक यूं स्टिक के साथ कंट्रोल कर रही है, उसके सामने पूरा डिस्प्ले है, वो ड्रोन उसको नज़र आ रहा है, सारा अफगानिस्तान उसको नज़र आ रहा है और वो उसको कंट्रोल कर रही है, जैसे उसको इन्फॉर्मेशन मिलती है कि उसको कहाँ ले जाना है। अच्छा, अब उसके बाद जब वो ड्रोन को टारगेट पे ले जाना होता है, उसके लिए पहले तो वो एक जनरल टारगेट एरिया, जनरल डायरेक्शन जाना है कि भाई उसने मीरली की तरफ जाना है, तो वो मीरली की तरफ चला गया, वो कोई प्रॉब्लम नहीं। ड्रोन में इतने एवियोनिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स हैं कि वो एक्यूरेटली मीरली के बिल्कुल सेंटर में, एक मतलब है कि 10 फुट के सेंटर में भी जा सकता है, लेकिन वो टारगेट को कैसे हासिल करे, क्योंकि टारगेट जो है वो कोई जहाज़ नहीं है, टैंक नहीं है, वो तो कोई बंदे हैं, दो बंदे हैं या चार बंदे हैं, हाई प्रोफाइल टेररिस्ट जिन्हें कहा जाता है, जिसको वो कहते हैं हाई प्रोफाइल टेररिस्ट, जो कुछ भी है। अब उसका उसको आइडेंटिफाई करना और उस टाइमिंग को, प्रिसाइज टाइमिंग को, जबकि वो वहाँ एक प्रिसाइज यानी एक ख़ास जब मखसूस जगह पर उन्होंने मिलना है और वहाँ बैठना है इतनी देर के लिए, तो ये तो किसी बंदे को ही पता हो सकता है, इस पर दुनिया की कोई टेक्नोलॉजी और काम नहीं कर सकती, क्योंकि अब तक कोई टेक्नोलॉजी जो है अमेरिका में भी नहीं है जिससे कि आपके वो जिस्म को पहचान सकें किसी तरीके से। एयरफोर्स जो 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 उसमें सबसे अहम चीज़ है वो है ग्राउंड इंटेलिजेंस, जैसे आपने कहा, वो ग्राउंड इंटेलिजेंस देने वाले कौन है, ये असल सवाल है। वो मैंने पहले भी एक इंटरव्यू में एक और टीवी चैनल पे बताया था कि ये ड्रोन की इंटेलिजेंस जो फाइनल इंटेलिजेंस है कि टारगेट कहाँ पर मौजूद है, कितनी देर के लिए मौजूद है और इस वक्त अभी मौजूद है, इस मिनट इस सेकंड पे, वो जो है वो लोकल देते हैं। ये लोकल जो हैं, ये ट्रेन हैं, ये दे वर्क फॉर CIA, उसमें TTP के भी लोग हो सकते हैं। मैं तो समझता हूँ कि ये अमेरिकन ऑर्गेनाइजेशन है, ये इसका अफगान तालिबान से मेरे ख्याल में कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन अफगान तालिबान अफगान जो के हैं इनके इंटेलिजेंस के लोग, उसको क्या कहते हैं, खाद कहते हैं ये, और जो अमेरिकन अपने जो इनकी इंटेलिजेंस है, नेटो की इंटेलिजेंस है, इनका एक जगह पर है लिली एंड ऑर्गन, अच्छा इट्स कॉल्ड या ऑर्गन ई,
तो यहाँ पे इनकी ट्रेनिंग होती है, फिर इनको भेजा जाता है अंदर, या लोकल जो हमारे हैं वहाँ पर भी है, उनके पास हो सकता है कि उनको बीकन प्रोवाइड किए गए हों कि वो जाके उस घर के साथ एक छोटा सा बीकन ड्रॉप कर दें, तो वो तो फिर टेक्नोलॉजी उसको उठा लेती है। लेकिन फिर भी वो उस बंदे ने वो उस वक्त ड्रॉप करना होता है या उसको एक्टिवेट करना होता है जब उसको पता है कि ये 15-20 मिनट तक ये जो है मजमा इकट्ठा होगा और यहाँ पर लोग बैठे हुए हैं। तो ये इंटेलिजेंस जो है ज़मीन से मिलती है और ये उनके अपने लोग हैं, CIA के, पाकिस्तान आर्मी की इंटेलिजेंस में मेरे ख्याल में इसको कोई ताल्लुक नहीं है। ठीक है, यानी इसका मतलब ये हुआ कि लोकल्स फुली इन्वॉल्व हैं, CIA के लोग आए हुए हैं, और जिस तरह आप कह रहे हैं ऑरेंज टीम का एक नाम लिया, टास्क फोर्स 373 का नाम लिया जाता है कि वो ऑपरेट कर रही है, नेवी सील्स और ये सारे लोगों को इकट्ठा किया गया है। अभी हम अगर ट्रैक रिकॉर्ड देखते हैं, पहले तो चलो ट्रैक रिकॉर्ड पे बाद में आते हैं, पहले ये बताएं कि जब ये उड़ के वहाँ से आते हैं, पाकिस्तान एयरफोर्स, पाकिस्तान आर्मी को पता होता है कि ये ड्रोन अब इस वक्त आ रहा है, उनकी रेडार पे आ जाता है, उनको पता होता है, क्योंकि हमारे पास एयर चीफ ऑन रिकॉर्ड हैं ये कहते हुए कि हम ड्रोन को गिरा सकते हैं अगर गवर्नमेंट विलिंग हो तो। तो क्या पाकिस्तान एयरफोर्स गिरा सके, क्योंकि अफगानिस्तान में बहुत सारे ड्रोन हिजब इस्लामी क्लेम कर चुकी है 100 से ज़्यादा कि हम लोग गिरा चुके हैं, तो पाकिस्तान को विल क्यों नहीं आती फिर अगर कैपेबिलिटी भी है तो? विल तब होती है कि कौम जब कौम में यकजहती होती है और उसमें ईमानदार लीडर होते हैं, उस कौम में गैरत आती है, उसमें कौमियत आती है, इस पाकिस्तानियत आएगी जिस कौम में के लीडर ठीक हो। जब लीडर उनके ईमानदार ना हो, लीडर जो हैं वो खुद ही बिके हुए हों, लीडर जिन लीडरों को अमेरिका ने यहाँ ला के रखा हुआ हो, तो वो तो अमेरिकन इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करेंगे ना। जो अमेरिका में आपका एम्बेसडर बैठा हुआ है, वो आपका ख्याल है कि पाकिस्तान के इंटरेस्ट का वो ख्याल रखता है? नहीं, उसको तो प्लस ग्रीन कार्ड है, उसने तो वहाँ पर रस्म खाई हुई एलिजेंस की वहाँ पे, और यहाँ कैसे आपको उम्मीद हो सकती है कि ये लोग जो हैं, आप देखें कि जिस दिन आया है ये फौजिया वहाब ने, उसी दिन उसके दो दिन इसने कहा कि क्या फ़ायदा अमेरिका के साथ मतलब है झगड़ा करने का, ये मतलब है कि छोड़ दो इस कोल्ड ब्लड मर्डरर को, इसने मर्डर किया है और उसको कोर्ट देख रहा है, उसके ऊपर कोई किसी किस्म का करना, उसके बाद जाहिर है कि ये गवर्नमेंट का, ये गवर्नमेंट का सारी जो है ये फीलर वही भेजते हैं, फिर बाद में इनको वो रिट्रैक्ट कर लेते हैं कि मैंने खुद कहा था, ये बिल्कुल सब सिर्फ। अच्छा सजाद साहब, ड्रोन हमलों के हवाले से हमारे अस्करी और सियासी क्यादत का मुस्तकबिल में लाए हमल क्या होना चाहिए? देखें जी, सियासी गवर्नमेंट में अगर कोई पॉलिसी हो, क्योंकि यहाँ गवर्नेंस तो है नहीं, माफ़ कीजिए, लेकिन हमारे आपके ख्याल में मेरे ख्याल में एक जो बड़ी कवीत वो ये है कि यहाँ गवर्नेंस तो नहीं है, ये तो ओलिगार्की है, यहाँ डेमोक्रेसी तो नहीं है, जमहूरियत कहाँ है आपके, कहाँ है जमहूरियत? सिर्फ यहाँ लिखी हुई है, मैंने इसका ट्रांसलेशन, मुझे वैसे तो कहीं जमहूरियत नज़र आती। गरीब मर रहा है, तो जो सैलाब के लोग हैं वो अब तक मर रहे हैं, ये लोग सिर्फ पैसा इकट्ठा करने जानते हैं। इनमें एक शरीफ आदमी था जो कि पाकिस्तान के लिए कुछ कर रहा था, जो कि जिस पे इंसान जो था करप्ट, उसके ऊपर करप्शन का स्टैंप नहीं था, ठीक आदमी था, वो था शाह महमूद कुरैशी, और वो चूँकि फिट नहीं आता था इस्कबाल में, उसको उठा के अलहदा कर दिया। अब ये सिर्फ एक जुट बन गया है, इन्होंने आपको ये लग रहा है कि फिर पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान एयरफोर्स के पास कैपेबिलिटी है ड्रोन को गिराने की? बिल्कुल, ये बहुत मुश्किल है कहना, क्योंकि जो ड्रोन की टेक्नोलॉजी है उनके पास, जो आपके किस से करेंगे आप, F-16 से उसको मारेंगे ना, तो F-16 की जो टेक्नोलॉजी है, जो कुछ भी उसके अंदर है, ड्रोन के पास जो ECCM जिसको कहते हैं जैम करने का, वो तो पाकिस्तान के किसी जहाज़ के सिस्टम को, वेपन सिस्टम को जैम कर सकता है। तो ड्रोन को मारना जो है वो ऐसा आसान चीज़ नहीं है, लेकिन मैं समझता हूँ कि एक ऐसा टेक्टिकल एक प्लानिंग ज़रूर होगी जिसमें कि ड्रोन को गिराने का पॉसिबिलिटी है, लेकिन उसकी विल नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट को हर वक्त पता होता है कि ड्रोन कब आ रहा है, पाकिस्तान एयरफोर्स को मालूम होता है कि ड्रोन कब आ रहा है, सब मालूम है, लेकिन उनको जब तक एयरफोर्स को कहा ना जाए कि भाई आप कोशिश करें कि इस ड्रोन को गिरा दें, तो उस वक्त तक पाकिस्तान एयरफोर्स तो खुद अपने उसके ऊपर तो नहीं है। इसका मतलब कि पॉलिसी मेकर चाहे